कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर से ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कल से अब तक तीसरी मरतबा ज़लज़ले के झटके महसूस किए जा चुके हैं। शहरियों का कहना है कि लांडी और मलीर के करीब एक बार फिर ज़लज़ले के झटके किए गए। इलाका मकीनों का कहना है कि ज़लज़ले के झटके सुबह तकरीबन 10:25 पर महसूस हुए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक लांडी और मलीर में ज़लज़ले के झटके की शिद्दत 3.2 थी। ज़लज़ले का मरकज़ कायदाबाद के करीब था और इसकी ज़ेरे ज़मीन गहराई 10 किलोमीटर थी। ज़लज़ले के झटके 10:29 पर रिपोर्ट हुए। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ भी कराची में 2 मरतबा ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए।